So hi everyone and a very good evening to all of you and welcome back once again to the revision series of government schemes. In today's session guys, we will do two schemes. One is PM Kisan Mandhan Yojana and then we will move ahead to the Soil Health Card scheme. Both the schemes are very very important for the NABARD exam and also for the RBI exam. So let's start with the session, but before we begin, if you are coming here for the first time, do subscribe to our channel and press this bell icon. You can also join this Telegram group for updated information regarding the sessions and also regarding the courses. But guys, before hum aage badhe, I have a question to ask. So what, how do you guys want these sessions to be conducted? The way we are doing right now, we are doing currently, like पहले हम स्कीम पढ़ें देन उससे रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ें और यू गाइज जस्ट वॉन्ट दी एमसीक्यूज या सिर्फ आपको क्या चाहिए एमसीक्यूज चाहिए तो कमेंट में लिख के बताओ कि आपको किस तरीके से सेशन चाहिए जैसे अभी चल रहे हैं पहले स्कीम की एक्सप्लेनेशन देन उसके रिलेटेड क्वेश्चन या फिर सिर्फ एमसीक्यूज हम दोनों तरीकों से सेशंस को कंडक्ट कर सकते हैं तो कमेंट करके जरूर बताना अदरवाइज जो फिर मेरे मन में आएगा वो मैं करूँगा फिर मत बोलना कि अपने मन से कर रहे हैं ठीक है सो लेट्स बिगिन विद द सेशन एंड फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स do this very important scheme which is named as Pradhan Mantri Kisan Mandhan Yojana. So, hamesha har scheme mein there are certain things that we can do effortlessly jisko hame dobara se padhne ki zarurat nahi padegi if you are watching this session properly aur ek bar agar acche se padh loge to dobara se wo cheeze padhne ki zarurat nahi padegi. So, first of all, let's do those things which we can do effortlessly. तो सबसे पहले बात करेंगे ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्कीम की व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना एंड एज आई टोल्ड यू अर्लियर आल्सो दैट वी कैन ड्रॉ द ऑब्जेक्टिव फ्रॉम द नेम ऑफ द स्कीम ओनली उसके नाम से ही उसका ऑब्जेक्टिव पता चल सकता है सो व्हाट इज द नेम पीएम किसान मानधन किसान मीन्स वी ऑल नो फार्मर्स किसान का मतलब क्या है फार्मर्स एंड मानधन मीन्स यू कैन कनेक्ट इट विद मनी विद रिस्पेक्ट एंड मनी विद रिस्पेक्ट हमें कब मिलता है जब हम रिटायर हो जाते हैं और रिटायर कब होते हैं 60 के बाद और उस पैसे को हम क्या बोलते हैं पेंशन सो द गवर्नमेंट इज प्रोवाइडिंग पेंशन टू द फार्मर्स थ्रू दिस पर्टिकुलर स्कीम विच इज नोन एज प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना आई होप गाइस द ऑब्जेक्टिव इज क्लियर इट हैज वेरी बेसिक ऑब्जेक्टिव इट इज अ पेंशन बेनिफिट स्कीम फॉर द फार्मर्स फार्मर्स के लिए ये पेंशन बेनिफिट स्कीम है नाउ व्हाट टाइप ऑफ फार्मर्स आर ऑल द फार्मर्स इंक्लूडेड हियर नो ओनली द स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स आर इंक्लूडेड Remember this, only the small and marginal farmers are included here because जो big farmers हैं जो वो already self-sufficient है they do not require any kind of pension. Okay, so I hope the objective is clear. It is a pension benefit scheme for the farmers and it is being implemented by the Ministry of Agriculture and Farmers Welfare. It is very easy to understand that since this scheme is talking about the farmers, so it is being implemented by the Ministry of Agriculture and Farmers Welfare. And the pension fund manager for this particular scheme is LIC. LIC is the pension fund manager of this scheme. So LIC bhi yaad rakhna is not so difficult because jab bhi pension ki baat aati hai to aur government se related baat aati hai to sabse pehla naam jo dimag mein aayega wo kya hoga? LIC hoga. So the pension fund manager here is LIC. Now talking about the eligibility bhi yaad rakhne ki zarurat nahi hai as I told you all the small and marginal farmers are included and big farmers are not included because it is very obvious that big farmers are self sufficient and they do not require any kind of support from the government or any other agency so all the small and marginal farmers are included and what is the minimum entry age for this scheme it is 18 years and what is the meaning of entry we will discuss this And maximum age of entry is how much? 40 years. ठीक है मिनिमम एज कितनी है 18 साल मैक्सिमम एज कितनी है 40 साल ऑलराइट नाउ इन एलिजिबिलिटी की भी बात करनी बहुत जरूरी है कि कौन कौन से फार्मर्स या कौन कौन से लोग इसमें एक्सक्लूडेड हैं कौन कौन नहीं आएंगे सो देखो जब भी कोई पेंशन बेनिफिट स्कीम की बात होगी तो गवर्नमेंट वहां पे एक क्लॉज जरूर लगाती है और वो क्लॉज ये होता है कि इफ द पर्सन इज ऑलरेडी गेटिंग एनी काइंड ऑफ पेंशन थ्रू एनी स्कीम देन दैट पर्सन विल नॉट बी एलिजिबल फॉर दैट स्कीम ओके अगर कोई पर्सन ऑलरेडी किसी दूसरी स्कीम के थ्रू पेंशन बेनिफिट ले रहा है तो उसको उस स्कीम का बेनिफिट नहीं मिलेगा उसी तरीके से सिमिलरली हेयर ऑल्सो एनी स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर इफ ही और शी इज गेटिंग पेंशन बेनिफिट फ्रॉम एनी अदर स्कीम लाइक एनपीएस हो गया
प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन हो गया, ईएसआईसी हो गया, ईपीएफओ हो गया, सो एनी काइंड ऑफ पेंशन बेनिफिट स्कीम से अगर वो बेनिफिट ले रहा है देन दैट पर्सन दैट फार्मर विल नॉट बी एलिजिबल टू गेट द बेनिफिट्स अंडर दिस स्कीम. ऑलराइट, देन फार्मर्स हु हैव ऑप्टेड फॉर प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन एंड प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन बिकॉज ऑल दीज स्कीम्स श्रम योगी मानधन, लघु व्यापारी मानधन, किसान मानधन all have the same objectives for different sectors. So if any person is getting benefit from one sector, then of course he will not get benefit from the other two. Okay, then government officials serving or retired and professional CA, doctor, lawyer. Ab yaar obvious si baat hai, government official agar ho gaye aap to kya aapko PM kisan mandhan mein 3000 ke pension ki zarurat padegi? Nahi, of course. To ye to obvious si cheeze hain, inme se कोई भी चीज हमें याद नहीं रखनी है. अगर आपको अभी यहाँ पे बेसिक चीजें जो लॉजिक इसके पीछे है समझ में आ गया, देन यू डोंट हैव टू रिमेम्बर दिस. और देखो, पढ़ते वक्त हमें कोशिश करनी चाहिए कि जितनी कम हो सके मेमोराइजिंग वाली चीजों को हमें कम करना चाहिए, बिकॉज बहुत सारी चीजें हैं याद रखने के लिए, स्पेशली इन दीज सब्जेक्ट्स लाइक जनरल अवेयरनेस, ईएसआई, एआरडी. तो हमें कोशिश ये करना चाहिए कि जितनी चीजें हम लॉजिकली समझ पाए वो ज्यादा बेटर होगा. एंड नाउ द कॉन्ट्रीब्यूशन, एंड हियर दीज आर द थिंग्स दैट गाइज यू हैव टू रिमेम्बर. एंड थिंग्स टू रिमेंबर में सबसे पहली चीज दैट यू हैव टू रिमेंबर इज द लॉन्च ईयर. लॉन्च ईयर यू हैव टू रिमेंबर, एंड दिस स्कीम गाइज वॉज लॉन्च इन द ईयर 2019 में यह स्कीम लॉन्च हुई थी. एंड नाउ लेट्स टॉक अबाउट द कॉन्ट्रीब्यूशन. सो वट इज द मीनिंग ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन हेयर, वट काइंड ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन दिस स्कीम इज टॉकिंग अबाउट. सो देखो, पेंशन गवर्नमेंट दे रही है, गवर्नमेंट अपनी जेब से निकाल के पेंशन नहीं देगी कि ठीक है किसानों की भलाई करनी है, चलो भैया हर किसान जो 60 साल का हुआ उसको 3000 रुपए पेंशन हम देंगे. ऐसा नहीं होता. किसान पहले क्या होगा कि द फार्मर विल कंट्रीब्यूट इन अ पेंशन फंड एंड इन रिटर्न ऑफ दैट ही विल गेट द पेंशन. ओके, सो दिस इज द कंट्रीब्यूशन. द मिनिमम कंट्रीब्यूशन इज ₹55 एट द इफ द फार्मर एंटर्स द स्कीम एट द एज ऑफ 18, व्हाइल द मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन इज ₹200 व्हिच इज फॉर द पर्संस who are entering in this scheme at the age of 40. अगर 40 में एंटर करते हैं मैक्सिमम एज जो है उस पर ₹200 पर मंथ देना पड़ेगा, और 18 पे एंटर करेंगे तो 55 देना पड़ेगा. एंड ऑफकोर्स जितना फार्मर का कॉन्ट्रीब्यूशन होता है सेम कॉन्ट्रीब्यूशन इज प्रोवाइडेड बाई द गवर्नमेंट एज द मैचिंग कॉन्ट्रीब्यूशन. सेम कॉन्ट्रीब्यूशन इज प्रोवाइडेड बाई द सेंट्रल गवर्नमेंट एज द मैचिंग कॉन्ट्रीब्यूशन. ओके, और सेंट्रल गवर्नमेंट का पूरा रहता है इसमें, स्टेट गवर्नमेंट का कोई लेना देना नहीं है. एंड पेंशन अमाउंट कितना है, After attaining the 60 years of age, the farmer will get ₹3,000 per month as the pension. Okay, and इसमें एक बात और याद रखना, minimum contribution period. If question comes that what is the minimum contribution period? So what is the minimum contribution period? 20 years. Because if a person is entering at the age of 40, then he has to contribute for a period of 20 years, जब तक कि वो 60 का नहीं हो जाता. Okay, and मूविंग अहेड ऑन डिजेबलमेंट बिफोर अटेनिंग 60 ईयर्स ऑफ एज. तो अगर बेनिफिशियरी डिजेबल हो जाता है 60 साल का होने से पहले ही तो क्या होगा? सबसे पहली बात तो डेथ की बात कर लेते हैं. अगर डेथ हो जाती है बिफोर अटेनिंग द एज ऑफ 60 ईयर्स, देन व्हाट विल हैपन, देन दैट पर्सन स्पाउस विल गेट 50% एज द पेंशन. 50% उसको एज द पेंशन मिलेंगे. 50% का मतलब हो गया ₹1500 द स्पाउस विल गेट if the subscriber dies before attaining the age of 60 years. Okay, now talking about the disablement, if the person get disabled before attaining the 60 years of age, then what would happen? Then the spouse will have two options. Jo spouse hoga uske paas do option honge. Pehla, continue with the scheme with the payment of regular contribution, very easy option. Jaise subscriber jo jis tarike se contribute kar raha tha, the same way the spouse can contribute and continue with the scheme. But if the spouse wants that कि नहीं अब तो मेरे को इस स्कीम से एग्जिट होना है, तो क्या तरीका है, दूसरा ऑप्शन. सो ही और शी कैन एग्जिट द स्कीम. ओके, यस, एग्जिट होने का भी ऑप्शन दिया है गवर्नमेंट ने, कोई जबरदस्ती नहीं है. बाय रिसीविंग द शेयर ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन, कॉन्ट्रीब्यूशन जो भी था वो मिल जाएगा विद, यहाँ पे ध्यान रखना इंटरेस्ट में थोड़ा सा डिफिकल्टी है, इंटरेस्ट में थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी है. इंटरेस्ट एज एक्चुअली अर्न्ड बाय पेंशन फंड or the saving bank's interest rate, whichever is higher. Okay, let us say कि ₹2000 जमा हुए subscriber के, and उसकी death हो गई, and the spouse wants that he or she wants to
एग्जिट द स्कीम, वो एग्जिट करना चाहते हैं, एंड जो पेंशन फंड का रेट ऑफ इंटरेस्ट है जो इतने टाइम में अर्न हुआ, दैट इज लेट अस से 5%, बट जो सेविंग बैंक का इंटरेस्ट रेट चल रहा है दैट इज लेट अस से 4%. सो दिस 2000 रुपीज प्लस द 5% अलॉन्ग विद द 5% रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ जो भी मिलेगा, द स्पाउस विल गेट दैट अमाउंट. ओके, सो विच एवर इज हायर, इंटरेस्ट एज अर्नड बाय द पेंशन फंड और द सेविंग बैंक इंटरेस्ट रेट, विच एवर इज हायर. ओके, सो दीज आर द टू ऑप्शन स्पाउस के पास जो कि होते हैं. नाउ मूविंग अहेड, बेनिफिट्स ऑन लीविंग द पेंशन. अब देखो ये इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट येस लुकिंग एट द पैटर्न ऑफ द एग्जामिनेशन एनीथिंग कैन बी आस्क्ड. सो अगर कोई पर्सन इसकी मेच्योरिटी से पहले इसको एग्जिट करना चाहता है तो क्या प्रोविजन है. इफ द पर्सन वॉन्ट्स टू एग्जिट विद इन लेस देन 10 years, 10 साल से कम के कॉन्ट्रीब्यूशन में वो एग्जिट करना चाहता है, तो क्या होगा, शेयर ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन ही और शी विल गेट विद द सेविंग बैंक इंटरेस्ट रेट. रिमेंबर दिस, इफ द पर्सन इज टेकिंग एन एग्जिट बिफोर 10 years, then he or she will get the contribution जो भी उसने किया है along with the saving bank's interest rate. ठीक है, then exit after equal to or more than 10 years, 10 साल या उससे ज्यादा के बाद अगर वो exit लेते हैं तो क्या होगा, share of contribution along with the interest earned by the pension fund or the saving bank's interest rate, whichever is higher, जो दोनों में से ज्यादा होगा. ठीक है, then after death of the subscriber and his or her spouse, the corpus shall be credited back to the fund, which means let us say there is a person A, he is the subscriber and his or her spouse B, ye uska spouse hai, A ki death ho jati hai, theek hai, after death of the subscriber A ki death ho jati hai aur B ki bhi death ho jati hai, theek hai, B ki bhi death ho gayi, to kya hoga, to corpus aage jo bhi corpus is pension fund account mein jama hoga wo pura ka pura wapas chala jayega. It will be credited back to the pension fund. अब यहाँ पे एक चीज और है कि let us say the person is unmarried. Let us say this A is unmarried, then he have to nominate. इसको किसी एक person को nominate करना होगा कि हाँ इसकी death के बाद इसको pension मिले. ठीक है, अब मान लो कि ये दोनों मर गए तो again same thing will happen. The corpus will be credited back to the fund. Okay. So guys, this was about this scheme. एक बार और जल्दी से पढ़ लेते हैं. सो पीएम किसान मानधन योजना, व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव, टू प्रोवाइड, इट इज बेसिकली अ पेंशन बेनिफिट स्कीम फॉर द फार्मर्स, इंप्लीमेंटेड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर एंड फार्मर्स वेलफेयर. द पेंशन फंड मैनेजर इज LIC. देन ऑल द स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स आर एलिजिबल टू गेट द बेनिफिट, एक्सक्लूडिंग द बिग फार्मर्स, क्योंकि उनको जरूरत ही नहीं है. मिनिमम एज ऑफ एंट्री इज 18 years, मैक्सिमम इज 40 years. दीज पीपल आर नॉट एलिजिबल. इफ एनी पर्सन is already getting benefit from any other scheme, then he or she will not be eligible. And also government officials, whether serving or retired, and the professionals are also not eligible. Minimum contribution is rupees 55 if the person enters the scheme at the age of 18, while maximum is 200 if the person enters at the age of 40, which means the minimum contribution period is how much, 20 years. 3000 rupees pension amount diya jayega, and jitna contribution बेनिफिशियरी का होगा उतना ही गवर्नमेंट का होगा एज दी मैचिंग कॉन्ट्रीब्यूशन. डिजेबलमेंट के बाद दो ऑप्शन है, या तो कंटिन्यू करें स्कीम के साथ और रेगुलर जितना कॉन्ट्रीब्यूशन था वो देते रहें, या फिर एग्जिट करते और सेविंग बैंक इंटरेस्ट या फिर पेंशन फंड ने जितना अर्न किया है दोनों में से जो ज्यादा होगा वो मिल जाएगा. डेथ अगर हो जाती है तो 50% पेंशन स्पाउस को मिलेगी, और अगर दोनों की डेथ हो जाती है तो क्या होगा, क्रेडिट बैक हो जाएगा टू द फंड. And now let's talk about this scheme. This is Soil Health Card. अब Soil Health Card बहुत easy scheme है, इसमें ज़्यादा कुछ पढ़ना नहीं है, थोड़ा बहुत दो तीन बातें हैं बस, वो पढ़ लेते हैं जल्दी से खत्म हो जाएगा. Soil Health, which means, I hope this is visible now. Information about soil. Soil Health के बारे में information इसमें दी जाती है, and card You can relate it with the word report. So soil health card, basically this is a card, this is a report which is providing report or information regarding the soil health of a particular area, और वहाँ के farmers को वहाँ के soil health की information दी जाती है, और उसके according ही जो farmer है वो क्या करता है, अपनी sowing या harvesting जो भी करना है उसको, जो भी crops उसको grow करने हैं वो उसके according करता है. Okay, now what type of information is being provided through this soil health card? So, इसमें बेसिकली न्यूट्रिएंट्स,
रिलेटेड इंफॉर्मेशन दी जाती है, न्यूट्रिएंट रिलेटेड इंफॉर्मेशन कि सॉइल में कितना न्यूट्रिएंट है और कितना न्यूट्रिएंट उसमें ऐड होना चाहिए, न्यूट्रिएंट रिलेटेड इंफॉर्मेशन। नाउ व्हाट टाइप ऑफ न्यूट्रिएंट्स आर दीज? दीज आर मैक्रोन्यूट्रिएंट्स। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स फॉर एग्जांपल नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटेशियम, सल्फर, ये क्लास 9th में हम पढ़ते हैं और अब आप नाबार्ड का पेपर देने जा रहे हो तो इतना तो पता होना ही चाहिए। एंड देन वी हैव माइक्रोन्यूट्रिएंट्स लाइक आयरन, कॉपर, बोरॉन, मैंगनीज, जिंक। सो दीज आर सम ऑफ द माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। एंड इसके अलावा पीएच की इंफॉर्मेशन भी दी जाती है थ्रू दिस सॉइल हेल्थ कार्ड। एंड अदर देन दिस वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन इज बीइंग प्रोवाइडेड रिगार्डिंग द यूसेज ऑफ फर्टिलाइजर्स। फर्टिलाइजर्स के यूसेज के रिगार्डिंग भी इंफॉर्मेशन दी जाती है कि कितना फर्टिलाइजर यूज करना चाहिए फार्मर को इन दैट पर्टिकुलर एरिया जहां की बात हो रही है। ठीक है, सो दीज आर द ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्कीम। सॉइल हेल्थ कार्ड में क्या होगा? सॉइल हेल्थ की इंफॉर्मेशन होगी, सॉइल हेल्थ से रिलेटेड। नाउ व्हाट टाइप ऑफ हेल्थ इज दिस? दिस इज द न्यूट्रिएंट इंफॉर्मेशन लाइक मैक्रोन्यूट्रिएंट्स एंड माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। एंड देन द यूसेज ऑफ फर्टिलाइजर्स इज ऑल्सो प्रोवाइडेड। Of course, the ministry is Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, headed by Mr. Narendra Singh Tomar. And एक web portal है जिसका नाम है www.soilhealth.dac.gov.in. Through this, the soil health cards can be printed और यहीं से soil health card avail कराया जा सकता है by the farmers. Then we have a norms of sampling under this scheme. So soil samples, guys, are being drawn in a grid of 2.5 hectare in the irrigated area, while in a grid of 10 hectares in rain-fed area. जो sampling का नाम है वो ये है कि अगर rain-fed area है तो वहाँ पे 10 hectare के area में से soil लिया जाएगा और अगर irrigated area है तो 2.5 hectare. ठीक है, this is not important for the exam. इतना ज़्यादा detail में नहीं पूछा जाएगा, but yes, ये 2.5 और 10 hectare अगर याद रखना चाहते हो तो रख लो, अगर नहीं हो पा रहा तो no issues. Then the things that you have to remember, it was launched in the year 2015, which means last year's के 5 साल हो चुके हैं और अब तो 6 हो गए। फरवरी में लॉन्च हुआ था, फरवरी 2015 में। एंड दीज आर सम ऑफ द रीसेंट अपडेट्स। और ये रीसेंट अपडेट इतने ज़्यादा रीसेंट नहीं है, ये हो चुके हैं, इनको 8-9 महीने हो चुके हैं, बट अब क्योंकि नबार्ड का एग्जाम आने वाला है तो वी कैन एक्सपेक्ट क्वेश्चन फ्रॉम दीज अपडेट्स ऑल्सो। सो अकॉर्डिंग टू नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल, द सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम की वजह से क्या हुआ है? It has led to a decline of 8-10% in the usage of chemical fertilizers. 8-10% का reduction हुआ है in the use of chemical fertilizers, and also it has raised the productivity by 5-6%. Productivity 5-6% बढ़ा दिया इसने. That's very huge. In phase 1, that was from 2015-17, 10.74 crore cards were distributed to the farmers. While in phase 2, that was from 2017-19, 11.69 करोड़ कार्ड्स हैव बीन डिस्ट्रीब्यूटेड। इसके बाद का डेटा मैंने अभी चेक किया थोड़ी देर पहले ये पीपीटी बनाने से पहले, इसके बाद का डेटा वेबसाइट पर अपडेटेड नहीं है, सो वी कांट डू एनीथिंग, और पीआईबी ने भी नहीं प्रोवाइड कराया। सो फिलहाल हमारे पास जो लेटेस्ट डेटा है वो यही है। यू मस्ट बी वंडरिंग कि भाई 2019 तो 2 साल पहले चला गया, सो मैंने आपको बता दिया 2019 के बाद का डेटा वेबसाइट्स पे, ऑफिशियल वेबसाइट्स पे अवेलेबल नहीं है। ओके, सो सॉइल हेल्थ कार्ड में इतना ही है। सॉइल हेल्थ कार्ड को एक बार मैं दोबारा से बता देता हूँ। सॉइल हेल्थ कार्ड में बेसिकली यू हैव टू रिमेंबर द लॉन्च ईयर, द थिंग्स, देन यू हैव टू रिमेंबर द रीसेंट डेवलपमेंट जो हुई है, देन यू हैव टू नो द बेसिक ऑब्जेक्टिव कि उसमें किस किस टाइप की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाती है। तो मैंने बता दिया आपको, 2 तरीके की इंफॉर्मेशन होती है रिगार्डिंग द न्यूट्रिएंट्स, एंड न्यूट्रिएंट्स बोथ न्यूट्रिएंट्स, मैक्रो एंड माइक्रो दोनों, ठीक है, एंड ऑल्सो रिगार्डिंग द यूसेज ऑफ फर्टिलाइजर्स, ठीक है, दैट इज इट। ये 2 तरीके की इंफॉर्मेशन इसमें मिलती है। देन मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, ऑफकोर्स ये तो कोई बड़ी बात नहीं है। सॉइल हेल्थ डॉट डी एस सी डॉट जी ओ वी डॉट इन इज द पोर्टल फ्रॉम वेयर द सॉइल हेल्थ कार्ड्स कैन बी प्रिंटेड। सॉइल नॉर्म्स की सैम्पलिंग अगर याद हो जाती है तो बढ़िया बात है, उमदा बात हो जाएगी। लॉन्च ईयर 2015 है, एंड दीज आर सम ऑफ द रीसेंट अपडेट्स। ओके, सो आई होप गाइस दिस स्कीम इज क्लियर, एंड पीएम किसान मानधन योजना इज क्लियर, एंड नाउ लेट्स मूव अहेड टू द क्वेश्चंस दैट कैन बी आस्क्ड इन योर एग्जाम्स। क्वेश्चन नंबर 1, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग पीएम किसान मानधन योजना, एंड यू हैव टू आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट आउट ऑफ दीज 5। इनमें से एक इनकरेक्ट है वो आइडेंटिफाई करना है। मिनिमम कॉन्ट्रीब्यूशन इज ₹55 एट द एंट्री एज ऑफ 18, एब्सोल्युटली करेक्ट। द स्कीम वॉज लॉन्च इन 2020, नो, it was launched in the year 2019, so this statement must be incorrect, this should be the correct answer. General insurance company, no,
वी हैव वन मोर इनकरेक्ट स्टेटमेंट हियर. ओके सो इसको मान लो 2019 और ये करेक्ट हो जाएगा बिकॉज एक ही स्टेटमेंट इनकरेक्ट होनी चाहिए, वैसा वाला क्वेश्चन है ये. एंड जनरल इंश्योरेंस कंपनी इज द पेंशन फंड मैनेजर, ये फिर गलत मान लो. द पेंशन फंड मैनेजर इज वॉट LIC. ठीक है तो यहाँ पे ये ठीक कर लेना, दिस शुड बी 2019 एंड सेकंड स्टेटमेंट इज करेक्ट. या तो सी में चेंज कर लो या बी में चेंज कर लो, कोई एक तो गलत होना ही है. ओनली स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स आर एलिजिबल टू गेट द बेनिफिट्स, यस. एंड बेनिफिशियरीज विल गेट ₹3,000 मंथली पेंशन ऑन अटेनिंग द एज ऑफ 60, यस, व्हिच मींस दिस स्टेटमेंट इज ऑल्सो करेक्ट. सो ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर. क्वेश्चन नंबर टू, सचिन इज अ फार्मर हु जॉइंड पीएम किसान मानधन योजना स्कीम एट द एज ऑफ 18. ओके सो रिमेंबर द क्वेश्चन सेज दैट सचिन हैज जॉइंड द स्कीम एट द एज ऑफ 18. ही कॉन्ट्रीब्यूटेड द रिक्वायर्ड अमाउंट टू हिज पेंशन अकाउंट, ठीक है. आफ्टर वन ईयर हाउ मच अमाउंट विल बी कलेक्टेड इन हिज पेंशन अकाउंट एक्सक्लूडिंग द रेट ऑफ इंटरेस्ट. रेट ऑफ इंटरेस्ट हटा के एक साल बाद कितना अमाउंट उसके अकाउंट पेंशन अकाउंट में जाएगा. ओके so if a person enters at the age of 18, how much he has to contribute it? he has to contribute ₹55, and the same amount as matching contribution is contributed by the government of India, which means ₹55 + ₹55, ₹110 per month is going to the pension account of Sachin. But the question is after 1 year, so 110 × 12 is 132, which means the correct answer should be option A, 1320, 1320 रुपए होंगे उसके अकाउंट में. देन क्वेश्चन नंबर 3, सुमित इज अ रजिस्टर्ड फार्मर अंडर पीएम किसान मानधन योजना हु इज अनमैरिड. ओके सुमित इज एन अनमैरिड फार्मर, सो ही नॉमिनेटेड मनीष एज अ रिसीवर ऑफ पेंशन आफ्टर सुमित्स डेथ. सुमित की डेथ के बाद क्या होगा कि मनीष उसका नॉमिनेटेड पर्सन है तो वो उसको मिलेगा. बट अनफॉर्चुनेटली आफ्टर सुमित डेथ मनीष ऑल्सो डेड. सुमित और मनीष दोनों मर गए. अब क्या होगा भाई, अब उस पेंशन फंड का क्या होगा, उसमें जो कॉर्पस जमा है उसका क्या होगा. सो वी हैव डिस्कस्ड इट दैट द कॉर्पस विल बी क्रेडिटेड बैक टू द फंड, विच मीन्स द करेक्ट आंसर शुड बी ऑप्शन सी, इट विल बी क्रेडिटेड बैक टू द फंड. अगर दोनों नॉमिनेटेड पर्सन और जो भी सब्सक्राइबर था दोनों मर जाए अगर, तो वापस वो फंड में चला जाता. एंड क्वेश्चन नंबर 4, the last question is based on SHC soil health card. By how much the productivity of soil has been increased after the implementation of soil health card scheme? So very easy question, 5 to 6%, while the usage of fertilizers has been reduced by 8 to 10%. All right, so options A is the correct answer, and this was said by National Productivity Council, jo ki abhi humne discuss kiya. So guys, that's it for both the scheme. I hope दोनों स्कीम्स क्लियर हैं. एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन. और जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था उसका कमेंट करके जरूर बताना, यू वांटेड दिस वे और यू जस्ट वांट द MCQs. ओके थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस.